वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। I am Basma Tariq and I am doing to test to बॉटम रो। ठीक है बेटा, आपसे एक क्वेश्चन भी हमने पूछना है। आप मुझे ये बताएं कि इन पेज किस कंपनी ने बनाया है? कंसेप्ट सॉफ्टवेयर नामी। यस जी, वेरी गुड बेटा, शुरू करें आप टाइपिंग। देखते हैं कि आप हमें क्या स्कोर देते हैं। यस जी, दोबारा इसे रीसेट कर दें। यस जी 45। यस जी 45 आपका स्कोर है, लेकिन ये 50 से कम रह गया है बेटा, लिहाजा आपको 25 में से 20 नंबर दिए जा रहे हैं। ठीक है जी, थैंक यू।